हमने यहाँ पर जो मार्किंग की थी, मार्किंग के हिसाब से हमने यहाँ पर शटरिंग लगाई है और हमने इसके कच्चे स्टेप बनाने शुरू कर दिए। आप देख सकते हैं ये हमारा पहला स्टेप यहाँ से शुरू होगा। ये हमारी मार्किंग है। 6 इंच की कास्टिंग करेंगे हम इसमें कंक्रीट की। आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारी चौंकी आएगी पहली, इसके बाद स्टेप आएंगे, इसके बाद यहाँ पर स्टेप आएंगे, फिर यहाँ पर चौंकी आएगी और स्टेप आने के बाद तीसरे वाले फिर यहाँ पर फिर चौंकी आएगी तीसरी, इसके बाद फिर स्टेप यहाँ पर मिल जाएंगे लेंटर में। तो आप वीडियो में बने रहें, जैसे जैसे हम स्टेप बनाते जाएंगे वीडियो में आपको दिखाते जाएंगे।